जिन्होंने आमदनों में शांति छाई है पता लग गया हौली हौली कि पटने च आए दशम पातशाह और दशम पातशाह ने ये भी लिखे है आदि अंत को ही अवतारा सोई गुरु समझो हमारा धन गुरु तो जिन्हें अवतार होने ने सारे मेरे हुए पर अज के लोग बड़े रौना पाके

ते उस वक्त पीर भिकम श वाले मुख करके नमाज पढ़नी शुरू कर दी जलों चढ़ते वाले पदसे मुख करके नमाज पढ़ी ना जे पीर भिकम शाह चेले कहते अपने दिमाग खराब हो गया अच्छे अ

और जिन्हें अवतार हुए हो ने भारत भूमि से हुए ने किसे हो देश में कोई अवतार नहीं हो जिन्हें संत हुए ने महान वो भी भारत की धरती से हुए ने और जिन्हें उद्यम हुए ने वो भी भारत की धरती से गुरु नानक महाराज वर्गे अवतारा ने बचन किए भावें लंगर चला हो गए

जिरा अल है वो किसी कौम नहीं हूँ ना किसी पंथ का होंगे वो एक साल होंगे वह किसी जात पात लाल नहीं हूँ कोई इधर नहीं हूँ छोटे बड़े का माया भी मायाधारी है जे मायाधारी रब हाँ तो धरने में क्यों मिलता पंजी अपने अंत स्कम चो जिन दिनों भगवान के दर्शन करने से

राम जपते ने नाम जपते ने ही सत्कार किया जंग चलाई और हाथ छेड़िया और, और आप अगर बोलता रहा वो की नहीं करता करता सारा कुछ करवा जगह हम अपना तो मन ही जल हो जाता अपना तो माता पिता का कहना नहीं मानते रामता है जो पीर भिदुर शाह ने कहा पठने चल अवतार आया अपना गुरु महाराज का सतार करना बिल्कुल अवतार नहीं, तो नहीं। करो वो कई नहीं चल रहे पीर भिदुर शाह हजार की तादाद में चमीर तन गुरु गोबिंद महाराज के दर्शनों जा रहे हैं

शाने एक तुम सामने बैठे जल स्ूर्ती लाई पूर्वदेव के परकटी हे कजो बेलाही पूर्वदेव के परकटी हे कजो बेलाही और तुम तो खाने में बैठे जल स्ूर्ती लाई पूर्वज वाला परकटी हे कजो विदुषा महाराज की जय कर दो पटने वाले कृपया अल्लाह का प्यार सुन मेरे पितमा मेरी अर्जोई तेरे बाजो मोजला ना इथे कोई चार मिला लिया पदे मैनू दिल भर आला